हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं अस्कोरिल एलएस जूनियर सिरप के बारे में जानकारी देती हूँ। जानकारी देने से पहले आपसे विनती है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अस्कोरिल एलएस जूनियर सिरप को खांसी, बलगम वाली खांसी, अस्थमा के इलाज में बच्चों के लिए डॉक्टर प्रिस्क्राइब करने वाले सिरप है। अस्कोरिल एलएस सिरप को ग्लेनमार्क कंपनी मैन्युफैक्चर करता है फ्रेंड्स। इसका दाम 60 ml का बॉटल के लिए 69 रुपीस। इसमें फ्लुओसाल्बुटामॉल 0.5 mg, अम्ब्रोक्सल 15 mg और गुआपेनिशान 50 mg इंग्रेडिएंट मिला हुआ है फ्रेंड्स। फ्लुओसाल्बुटामॉल बलगम को तोड़ता है और बेहतर तरीके से सांस लेने की सुविधा देता है फ्रेंड्स। यह वायु मार्ग को साफ करता है और खांसी से राहत देता है। अम्ब्रोक्सल बलगम को साफ करता है। गुआपेनिसान बलगम को पतला बनाता है। इससे खांसी जल्दी ठीक होता है। इससे डायरिया, सिर दर्द, डिजीनेस आदि साइड इफेक्ट हो सकता है। अस्कोरिल एलएस जूनियर सिरप का डोज और ड्यूरेशन को डॉक्टर से फिक्स करना है फ्रेंड्स। दोस्तों, किसी भी मेडिसिन यूज करने से पहले डॉक्टर का सलाह जरूर लेना चाहिए। खांसी, बलगम वाली खांसी, अस्थमा के उपचार के लिए अस्कोरिल एलएस जूनियर एक बेस्ट सिरप है। ठीक है फ्रेंड्स, ये जानकारी आपको अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।